हाँ जी, तो क्या हाल है आपके भाइयों? ठीक हो? लगता है ठीक ही हो। तो आज मैं थोड़ी सी बात करूँगा। एक है स्प्लाइस करके एक वेबसाइट आती है, एक ऐप आता है जिस पे हम सैंपल डाउनलोड कर सकते हैं बाकायदा। एक वो होता है उनका क्या नाम, लीगल लीगल लाइसेंस भी देते हैं वो अपना। जो भी भाई जो प्रोड्यूसर हैं, जो बिगिनर, जो जो स्टार्टिंग कर रहे हैं इस चीज़ में, वो ले सकते हैं इस चीज़ को। मेरे हिसाब से ये चीज़ एक ऐसी है जिससे तुम बहुत जल्दी सीख पाओगे चीज़ों को। अगर तुम अभी हाँ करते रहो मेलोडीज़ की या उन सब चीज़ों की प्रैक्टिस करते रहो, क्या कैसा होगी। पर एक चीज़ ये है कि तुम बहुत जल्दी सीख जाओगे इन चीज़ों को बहुत बढ़िया तरीके से। मेरा मानना ये है कि आप लोग उस चीज़ पे इन्वेस्ट करो थोड़ा बहुत, जितना भी हो सकता है। ठीक है। और भाई शुरू में मेरे हिसाब से वो कुल कुल ही शुरू में लगभग लगभग 75 75 रुपये का पड़ेगा तुम्हें एक महीने का। 75 रुपये का है उसका वो सब्सक्रिप्शन पहला। और उसमें 100 क्रेडिट मिलेंगे तुम्हें, तुम यूज़ कर सकते हो, बहुत बढ़िया बात है। ठीक है। बाकी उसमें बहुत नए अपडेट, नए सैंपल, बहुत ऐसे सैंपल सुनोगे जो अभी रिसेंटली गाने चल रहे हैं उनमें यूज़ हुए हुए हैं। तुम एकदम से समझ जाओगे हाँ ये यहीं से ही उठाया हुआ है। तो बहुत अच्छी चीज़ है, ट्राई करो। और बाकी ऐसे ही जुड़े रहो।